देंगे असली कुत्ता थोड़ी। Guys, Saurav Joshi की old video clips से देखकर आपकी आंखें फाती की फाती रह जाएंगे। उससे पहले बताओ, आप अपनी माँ से ज्यादा प्यार करते हो या इंस्टाग्राम से? अगर आप अपनी माँ से ज्यादा प्यार करते हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब, लेकिन अगर इंस्टाग्राम से करते हो तो शेयर करें। करने वाले हैं इस रोबोटिक डॉग की। भौंक रहा है, सूंघ भी रहा है। तो भौंक रही है। डर गया हो। बोला था और कोई फर्क नहीं पड़ रहा, क्योंकि इसमें कोई स्मेल नहीं आ रही ना, उसको पता है रोबोटिक है ये।